देखिए मैं ट्रैक्टर चला रहा हूँ बिना स्टीयरिंग पकड़े हुए। देखिए स्टीयरिंग मैं पकड़ा नहीं हूँ फिर भी गाड़ी मेरा चल रहा है। आप भी अगर बिना स्टीयरिंग पकड़े हुए चलाए हो तो कमेंट करो। मैं अभी खेत को कादो करूँगा। थोड़ा देर चलाने के बाद मेरे को नहीं आया चलाने के लिए तो मैं छोड़ दिया, तो मेरा अभी बड़े भाई चलाएगा। देखिए अभी अच्छे से कादो हो रहा है। यहाँ पे हम लोग छोटे थे तो हम लोग मछली पकड़ते थे। अभी कहाँ मिलेगा मछली, नहीं मिलता है। मैं जैसे ही बोल रहा था मछली पकड़ते थे तो हम लोग बाद में मछली पकड़ लिए। देखिए मछली इतना बड़ा बड़ा मछली है। देखिए चलो थोड़ा भूख लग रहा था, हम लोग खा लेते हैं थोड़ा कुछ। भाभी जी ले आए थे तो हम उसको खा लिए।